लेट्स डू दिस क्यूट पपी नेल आर्ट टुगेदर। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बेस कलर अप्लाई किया, उसके बाद मैंने यहाँ पे सिल्वर कैट आई अप्लाई करी है और उसको इफेक्ट दिया है कुछ ऐसे मिड में। यू कैन सी पूरा ऐसे राउंड बन गया है और जब हम इसको मूव करेंगे तो लाइक एक काइंड ऑफ सर्कल जैसा इफेक्ट आएगा। उसके बाद मैंने ऊपर और नीचे साइड थोड़ा थोड़ा ऑम्ब्रे इफेक्ट दिया है पिंक कलर से। यू कैन सी ऐसा दिख रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लैक से आईज बनाई है, डॉग की नोज बनाई है और उसके माउथ वाला पार्ट बनाया है। उसको कवर करने के बाद मैंने उसको क्योर किया 60 सेकेंड्स। उसके बाद मैंने उसके ईयर्स बनाए हैं। ईयर्स में भी हमने थोड़ा सा पिंक इफेक्ट दिया है और फिर उसके चीक्स बनाए पिंक कलर से ही और उसके माउथ में भी हमने वही सेम पिंक कलर ही यूज किया। उसके बाद टॉप कोट किया और हेयर इज द फाइनल रिजल्ट।